बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर तौक़ीर अपने यूट्यूब चैनल पर आज एक नए नुस्खे के साथ हाजिर है। दमा का नुस्खा पेश कर रहा हूँ, जो दमा के मुहलक और जानलेवा मर्ज़ के लिए एक उम्मीद की किरण है, जिसके 2 हफ्ता के मुतवातर इस्तेमाल से पुराना दमा दूर हो जाता है। खुदा के फजल से बेहद मुजर्रब और आजमूदा है। इसके इस्तेमाल से फेफड़ों से बलगम का अखराज हो जाता है और उखड़ा हुआ सांस बहाल हो जाता है। फेफड़ों से बलगम खारिज करके इनको ताकत बख्शता है। इससे पहले कि ये मैं नुस्खा बयान करूं, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के आल के ऊपर प्रेस करें, ताकि मेरी तमाम नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंचते रहें। नुस्खा है हलीला स्याह, बलीला जर्द, नौशादर, सौंफ, सना मक्की साफ शुदा, फटकड़ी, गुद्दा अंदराइन, ये तमाम चीज़ें 1-1 तोला और तुखम दतोरा सफ़ेद 6 माशा। सब चीज़ों को कूट कर बारीक पीस कर छान लें। इसकी खुराक 1 माशा रात को सोते वक्त खाना खाने के 3 घंटे बाद नीम गर्म दूध या ताज़ा पानी के साथ खाएं। इसके इस्तेमाल से 2 ही हफ्ते से दमा के मुहलक मर्ज़ से छुटकारा मिल जाता है। फेफड़ों से बलगम खारिज होकर सांस की तंगी दूर हो जाती है। उखड़ा हुआ सांस बहाल हो जाता है। इस दवा के इस्तेमाल के दौरान में हर रोज़ 1 या 2 दफ़ा दस्त आया करेंगे। इनसे घबराना नहीं चाहिए। अगर मिकदार में दस्त ज़्यादा आए तो इसकी खुराक कम कर दें। इस दवा की वजह से अक्सर बलगम दस्त से भी खारिज होती रहती है, इसलिए घबराना नहीं चाहिए। ये बहुत ही कमाल का नुस्खा है। ऐसे लोग जो दमा के पुराने मरीज़ हैं, इसको इस्तेमाल करें और इसके बारे में अपनी राय मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें। इसको लाइक और शेयर भी करें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासर हो। खुदा हाफिज़।